हाय दोस्तों, आज के मैं आप लोगों के सामने कुछ दैनिक जागरण के आज की खबर भारत देश के सुनाने जा रहा हूँ। खबर इस प्रकार है। राष्ट्रीय समाचार। देश को नीचा दिखाती नियामक संस्थाएं। लेखक दैनिक जागरण में एसोसिएट एडिटर राजीव सचान है। बहुत दिन नहीं हुए जब विषाक्त कफ सिरप कोल्ड ड्रिंक के मामले में यह सामने आया ताकि नियामक संस्थाओं ने अपना काम सही तरह से नहीं किया। इस विषाक्त कफ सिरप के सेवन के चलते मध्य प्रदेश और राजस्थान में 25 से अधिक बच्चों की जान चली गई थी। देश में दवा निर्माण के नियामक संस्था केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन यानी CDSCO नियम तय करता है, पर कारखानों को लाइसेंस देने, दवा निर्माण इकाइयों के निरीक्षण और दवाओं के नमूने का परीक्षण किए जाने जैसे काम राज्य औषधि नियामक प्राधिकरण करते हैं। राज्य में ऐसे प्राधिकरणों की क्षमताएं अलग अलग हैं। CSDAO के पास ऐसे अधिकार नहीं है कि वह राज्य के प्राधिकरणों के कामकाज की निगरानी रख सके। विषाक्त कफ सिरप से 25 बच्चों की मौतों के बाद ऐसी खबरें आई कि दवा निर्माण एवं उसके परीक्षण की व्यवस्था को और सक्षम बनाया जाए। लेकिन कठिन है कि ऐसा हो सकेगा और उसके नतीजे में कोल्ड ड्रिंक जैसे मामले फिर सामने नहीं आएंगे। कायदे से दवाओं के निर्माण की प्रक्रिया, उनकी गुणवत्ता की जांच परख करने वाली संस्थाओं को सक्षम बनाने का बीड़ा तभी उठा लिया जाना चाहिए था जब कुछ वर्ष पहले गाम्बिया और उज्बेकिस्तान में भारत में बनी कफ सिरप के सेवन से इन देशों के कई बच्चे मर गए थे। अपने देश में हर क्षेत्र के लिए नियामक संस्थाएं हैं, लेकिन यह प्रश्न अनुत्तरित है कि क्या वे पर्याप्त सक्षम हैं और अपना काम सही तरीके से कर पा रही हैं। ताज़ा मामला विमानन सेवाओं की नियामक संस्था DGCA का है। इंडिगो एयरलाइंस ने DGCA के बनाए गए नियमों को लागू करने के संस्थान पर उनकी अनदेखी करने का फैसला किया, और भी तब जब अन्य एयरलाइंस के साथ उसे भी इसके लिए करीब 2 वर्ष का समय मिला था। अन्य एयरलाइंस ने तो DGCA की ओर से पायलटों को आराम के घंटे बढ़ाने और संबंधित नियमों पर अमल कर लिया, लेकिन इंडिगो ने ऐसा नहीं किया, वह भी तब जब अन्य एयरलाइन घाटे में चल रही है और इंडिगो मुनाफे में। इंडिगो ने नए नियम को मानने के बजाय ऐसी स्थिति पैदा कर दी कि DGCA को अपने नियमों पर अमल टालना पड़ा। यह स्थिति इसलिए पैदा हुई क्योंकि इंडिगो ने बड़ी संख्या में अपनी उड़ानों को रद्द किया। इसके चलते लाखों यात्री परेशान हुए। उनके समय के साथ धन की तो बर्बादी हुई ही, उनके जरूरी काम भी अटक गए। किसी की परीक्षा छूटी तो किसी का इंटरव्यू या फिर जरूरी मीटिंग अथवा अन्य कोई काम। लाखों विमान यात्रियों को जो आर्थिक, शारीरिक और मानसिक परेशानी हुई, उसका आंकलन करना कठिन है। इंडिगो ने अपनी उड़ानें रद्द कर विमान यात्रा को पंगु कर ऐसी स्थिति पैदा कर दी
कि डीजीसीए को उसके समय घुटने टेकने पड़े। उसने विमानन बाजार में अपनी हिस्सेदारी का लाभ उठाकर डीजीसीए को जिस तरह से झुकाने के लिए बाध्य किया, उससे इस नियामक संस्था के साथ सरकार की भी किरकिरी हुई, क्योंकि डीजीसीए के झुकने का मतलब है भारत सरकार का झुकना। मोदी सरकार को यह आभास होना चाहिए कि इंडिगो प्रकरण से मजबूत सरकार की उसकी छवि को धक्का लगा है। लाखों विमान यात्रियों के सामने जो संकट पैदा हुआ, उससे देश की भी बदनामी हुई, क्योंकि इंडिगो की उड़ानों के रद्द होने से देश के साथ विदेश के यात्री भी परेशान हुए। यह खेद की बात है कि डीजीसीए में से किसी ने इसकी सुधि नहीं ली। इंडिगो उसकी ओर से तय किए गए नियमों का पालन करने की दिशा में कुछ कर रही है या नहीं, यह मानने के अच्छे भले कारण है कि डीजीसीए में कोई यह देखने वाला नहीं था कि यदि विमानन बाजार में सबसे अधिक हिस्सेदारी रखने वाली इंडिगो उसकी ओर से तय किए गए नए नियम लागू नहीं करेगी तो अंतर्राष्ट्रीय विमानन उद्योग को तो गलत संदेश जाएगा। जिन कंपनियों ने उसके नियमों का पालन किया वे खुद को ठगा महसूस कर रही। एक ऐसे समय जब निजी क्षेत्र की भूमिका बढ़ रही है और आने वाले दिनों में इस भूमिका का और विस्तार होना तय है, तब नियामक संस्थाओं का सक्षम होना आवश्यक ही नहीं अनिवार्य है। अभी कुछ ही नियामक संस्थाएं ऐसी हैं जिन्हें सक्षम और सजग कहा जा सकता है। ज़्यादातर नियामक संस्थाएं कसौटी पर खरी नहीं उतर पा रही है। कोई पर्याप्त अधिकारों से लैस नहीं है तो कोई संसाधनों के अभाव से ग्रस्त है। विभिन्न क्षेत्रों से रह कर ऐसे मामले सामने आते रहते हैं जो ये बताते हैं कि नियामक संस्थाएं किसी गड़बड़ी या मनमानी को रोकने में नाकाम ही अधिक रहती है। यदि नियामक संस्थाएं सक्षम नहीं बनी तो निजी क्षेत्र की कंपनियां वैसे ही मनमानी कर सकती है, जैसे इंडिगो ने की। सरकार को इसकी अनुभूति होनी चाहिए कि यदि नियामक संस्थाएं प्रभावी नहीं बनी तो निजी क्षेत्र की कंपनियां बेलगाम होंगी और इसके नतीजे में उत्पादों और सेवाओं की गुणवत्ता गिरेगी। नियामक संस्थाओं को केवल इसलिए ही प्रभावी नहीं बनना होगा ताकि उत्पादों और सेवाओं की गुणवत्ता सुधरे और उपभोक्ता की शिकायतों का समय पर सही से समाधान हो। उन्हें इसलिए भी प्रभावी बनना होगा क्योंकि